नमस्कार मित्रों, कल्पना कीजिए कि आपको खांसी हुई और अचानक बलगम या कफ में लाल रंग या खून दिखाई दिया। उस समय सबसे पहला सवाल दिमाग में आता है, क्या यह बहुत गंभीर बीमारी है? कुछ लोग इसे नजरअंदाज कर देते हैं, जबकि कुछ लोग बहुत ज्यादा घबरा जाते हैं। सच यह है कि खांसी के साथ खून आना यानी हेमोप्टाइसिस कई कारणों से हो सकता है। कुछ कारण हल्के हो सकते हैं, जबकि कुछ तुरंत जांच की मांग करते हैं। आज हम आपको बताएंगे खांसी के साथ खून क्यों आता है, इसके प्रमुख कारण, कौन कौन सी जांच करानी चाहिए, क्या करना चाहिए और क्या नहीं, वैज्ञानिक तथ्य और सावधानियां। खून आखिर आता कहां से है, यह जानना बहुत जरूरी है आपके लिए। जब खांसी के साथ खून आता है तो जरूरी नहीं है कि वह हमेशा फेफड़ों से ही आया हो। खून इन जगहों से भी आ सकता है, फेफड़े या सांस की नली से, गले से, नाक से या पेट से। अगर नाक से अंदर खून बहा हो और वह गले में चला जाए तो खांसते समय वह बाहर आ सकता है। इसलिए सबसे पहले डॉक्टर यह पता करते हैं कि खून का वास्तविक स्रोत क्या है, खून कहां से आ रहा है। खांसी के साथ खून आने के मुख्य कारण, रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन या संक्रमण। कई बार साधारण संक्रमण में लगातार खांसने से सांस की नलियों की छोटी रक्तवाहिकाएं फट सकती हैं। इसके लक्षण, आपको बुखार हो सकता है, बलगम आ सकता है, गले में दर्द महसूस कर सकते हैं, कमजोरी हो सकती है, कम मात्रा में खून आ सकता है। दूसरा कारण टीबी या ट्यूबरकुलोसिस हो सकता है। हमारे देश में खांसी के साथ खून आने का एक महत्वपूर्ण कारण टीबी भी हो सकता है। यदि 2-3 सप्ताह से ज्यादा खांसी है, आपका वजन कम हो रहा है, आपको रात में पसीना आ रहा है और हल्का बुखार भी रहता है और आप कमजोरी महसूस कर रहे हैं, तो ध्यान देने की आवश्यकता है। लंबे समय तक खांसी के साथ खून को कभी नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। तीसरा कारण है फेफड़ों का गंभीर संक्रमण या निमोनिया। निमोनिया में फेफड़ों के ऊतकों में सूजन और क्षति हो सकती है और इसके लक्षण हैं कि आपको तेज बुखार आ सकता है, सांस फूल सकती है, सीने में दर्द हो सकता है, पीले या हरे रंग का बलगम आ सकता है। लगातार धूम्रपान भी एक कारण है। लंबे समय तक धूम्रपान से सांस की नलियों में सूजन या स्वेलिंग हो जाती है और इसको क्षति पहुंच सकती है। इसका परिणाम होता है लगातार खांसी, बलगम, कभी कभी खून भी आना। फेफड़ों का कैंसर, हर खून कैंसर नहीं होता, लेकिन कभी कभी यह एक संकेत हो सकता है। इसके लक्षण हैं कि लगातार आपको खांसी आएगी, आपका वजन कम होने लगेगा, सीने में दर्द रह सकता है, आपकी आवाज बदल सकती है। जो लोग लंबे समय से धूम्रपान करते हैं उनमें अधिक खतरा है। फेफड़ों में रक्त का थक्का, पल्मोनरी एम्बोलिज्म, यह एक गंभीर स्थिति है। इसमें आपकी सांस अचानक फूलने लगेगी, सीने में तेज दर्द होगा, खांसी के साथ खून आने लगेगा। इसमें तुरंत चिकित्सा सहायता की आवश्यकता हो सकती है। आप अपने डॉक्टर से तुरंत मिलें। कुछ दवाइयों का प्रभाव, खून पतला करने वाली दवाएं लेने वाले लोगों में भी कभी कभी रक्तस्राव का जोखिम बढ़ सकता है। आइए जान लेते हैं डॉक्टर कौन कौन सी जांच करा सकते हैं। कारण जानने के लिए डॉक्टर ये जांच की सलाह दे सकते हैं।
छाती का एक्सरे, फेफड़े में इन्फेक्शन या संक्रमण को जानने के लिए या अन्य बदलावों को देखने के लिए ये जरूरी है। सीटी स्कैन अधिक विस्तृत तस्वीर के लिए, बलगम की जांच, टीबी या संक्रमण की जांच के लिए, रक्त जांच, इन्फेक्शन, संक्रमण या अन्य कारण जानने के लिए। ब्रोंकोस्कोपी भी कराई जा सकती है। एक पतली कैमरा ट्यूब से सांस की नलियों को देखा जाता है। क्या करें? अगर खांसी के साथ खून आए तो घबराएं नहीं। खून की मात्रा नोट करें कि क्या खून कम आ रहा है या अधिक। आराम करें, पानी पर्याप्त मात्रा में पिएं, डॉक्टर से सलाह लें और तुरंत अस्पताल जाएं। यदि बहुत अधिक खून आ रहा हो, सांस लेने में परेशानी हो, सीने में आपको दर्द हो रहा हो और चक्कर भी साथ में आ रहा हो, कमजोरी महसूस कर रहे हैं, तो तुरंत डॉक्टर से मिलें। क्या ना करें? स्वयं एंटीबायोटिक शुरू ना करें। घरेलू नुस्खों पर पूरी तरह निर्भर न रहें। धूम्रपान न करें। लंबे समय तक लक्षणों को नजरअंदाज न करें। आइए कुछ वैज्ञानिक तथ्यों के विषय में जान लेते हैं। फेफड़ों की छोटी रक्तवाहिकाएं लगातार जोरदार खांसी से फट सकती हैं, जिससे थोड़ी मात्रा में खून आना स्वाभाविक है, लेकिन बार बार या अधिक मात्रा में खून आना गंभीर कारणों को संकेत करता है। मित्रों, खांसी के साथ खून आना हमेशा बड़ी बीमारी नहीं होता, लेकिन इसे हल्के में लेना भी सही नहीं है। सावधानी बरतने की जरूरत है। शरीर कई बार शुरुआती संकेत देता है। समय पर जांच और सही सलाह कई गंभीर समस्याओं को जल्दी पहचानने में आपकी मदद कर सकता है। अगर यह जानकारी उपयोगी लगी हो तो इसे शेयर करें, लाइक करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। स्वास्थ्य से जुड़े वैज्ञानिक तथ्यों के लिए हमसे जुड़े रहें। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें, सदैव खुश रहें। तब तक के लिए धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।